हेलो फ्रेंड्स, हेल्थी फिजिक्स चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ खर्राटों की परेशानी से छुटकारा पाने के लिए आसान घरेलू उपाय। बहुत ज़्यादा थकान या बंद नाक की वजह से खर्राटे आते हैं। ऐसे में खर्राटे लेने वाला आदमी के पास सोने वाले आदमी की नींद खराब हो जाती है और वो खर्राटे लेने वाले आदमी को भी जगा देता है, जिससे दोनों की नींद खराब हो जाती है। तो आज मैं आपको खर्राटे से छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। 1 कप गुनगुने पानी में 1 चम्मच हल्दी व 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह घोल लें। रोज रात को सोने से पहले इस पानी को पिए। ऐसा करने से आपको कुछ ही दिनों में इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। हल्दी को अधिकांश समस्याओं का रामबाण उपचार माना गया है। रोज सोने से आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पीकर सोने से खर्राटे की समस्या में आराम मिलता है। सोने से पहले पानी में पुदीने के ऑयल की कुछ बूंदे डालकर गरारे करें। ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है व सांस लेने में आसानी होगी, जिससे खर्राटे नहीं आते हैं। रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पिए। ऐसा रोज करने से खर्राटे की समस्या दूर हो जाती है। तो यदि आप आपकी खर्राटों की समस्या से परेशान हैं तो इन नुस्खों को अपना सकते हैं। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए।